लंबा सांस छोड़ेंगे। Get up once. ये देखिए, तो कुछ कर सकते हैं जिससे ब्रेकर नहीं हो। पेक्टोरियस को अच्छे से स्ट्रेच कीजिए तो लोड पीछे की तरफ जा नहीं जाएगा। वर्किंग पोस्चर में क्योंकि मेरा तो ठीक ही रहता है। हाथ खोलिए, हाथ दोनों हाथ हल्के छोड़ दीजिए, बिल्कुल फ्री। अब देखिए, अब चेक करिए। मैं तो अभी तो ठीक हो गया है सर। हाँ, इससे पहले वाले में और इसके बाद जस्ट चेक द डिफरेंस। हाँ अभी तो ठीक और है। फ्री ओपन करिए एक बार इस तरफ, बस 2 मिनट। ओके, फॉरवर्ड बेंडिंग और ट्विस्टिंग को थोड़ा सा ध्यान रखें ताकि इंजरी ना हो। बस एक साइड पे सो सकते हैं। जस्ट नहीं नहीं, उससे कोई दिक्कत नहीं। हल्का सा टॉवल रोल करके हम यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। ना करिए सर, अच्छा, स्विमिंग तो बढ़िया बात है।